साथियों, हम आपके लिए लाए हैं दमदार वाइब्रेशन के साथ एक साउंड चेक। ये हमारे फैंस के लिए न्यू ईयर का एक एडवांस गिफ्ट है। DJ SNK. ए बेटवा, हम बहुत भारी बट खराय है, तई ना झेल पोवे हमार वजनाई। हम अच्छे का औकात नाप ले है यही बेटवा। ई तोर मरियल ऑपरेटर हमारे सामने बजाई। बेटा, कुत्ते अक्सर अपने इलाके में भौंकते हैं क्योंकि उनकी औकात केवल बीते भर की होती है और कीमत खर्चे की नहीं मुन्ना, केवल जिगर की होती है। वो जिगरा किसी और में नहीं, तेरे सामने खड़े मुझ जैसे शेर की है, शेर की। समझे ना कुत्ते? कुत्ते कुत्ते, बोल बेटा बोल, तेरी आखिरी ख्वाहिश क्या है? बोल, दिल खोल के बोल। सुन में हराम के पिल्ले, मोर दमदार स्पीकर, दमदार डब्बा और दमदार मशीन और दमदार जनरेटर है, और तोर सड़हा डब्बा, सड़ही मशीन और सड़हा ऑपरेटर है। इस सरवा जबरन लैपटॉप पर अंगुली फरकावत बा। आवत जात कुछ नहीं, बना है ऑपरेटर। देख सारे देख, तोहरे ही बजवही पा धुआं देत बा तोहर जनरेटर। DJ SNK.